दोस्तों ये बठिंडा के IGMF फारूकी की जी कोठी है तो थोनों दिखावांगे ये शॉट जोड़े अंदरले हालात है। IG का ये ऑफिस आ सामने जोड़ा ऑफिस दे विच 6-6 फुट पानी भर चुके तो ये IG साहब की पायलट गड्डी है, बठिंडा के IG की पायलट गड्डी है जी भी डुब चुकी है, वो छत नज़र आ रही है। ये सारे पुलिस मुलाजम है जोड़े समान लेके आ रहे हैं। IG साहब बठिंडा के IGMF फारूकी की कोठी के हालात जोड़े थोनों दिखाण जा रहे हैं मैं। ये सारे पुलिस मुलाजम जोड़े पानी दे विच तैर